यॉर्निंग, उबासी लेना। आप देखिए कभी भी कोई ग्रंथ उठाइए, पढ़ने बैठिए, आपको उबासी आ जाएगी। तो हताश मत होइए, क्योंकि ये भी एक सिम्टम है, हरि के लक्षण है, हरि के भक्तों का। इसका एक बड़ा सुंदर उदाहरण दिया गया है श्रीमद् भागवतम में कि जब मून की लाइट पड़ती है, मून बीम्स पड़ती हैं एक कमल के फूल पर, तो उसकी पंखुड़ियां खिल जाती हैं। ऐसे ही जब राधा रानी पर श्री कृष्ण की दृष्टि पड़ती है तो वो भी खिल जाती हैं, एक्सपैंड हो जाती हैं और यॉर्निंग, उबासी भरती है। तो ये भी भक्तों का एक लक्षण है। दूसरा है ब्रीदिंग हेवीली। देखिए जो एक